तो क्या काम दिलन सन भाई। अरे यार बहुत पेट में तमीज अल्लाह है यार। दही गला भगवान दो चीज ना दे यार। हाँ सर्दी या जुकाम बुखार एक साथ दही दे तो चली जाता है, लेकिन खांसी और दस्त साथ हम ना दे यार। ठीक है। अरे यार जेके होता है भाई जाना। ऐसे का होता है। अब भाई कमाओ हो तो दिखा एक बेर तो खांसी दे दे यार। पूरा रिपोर्ट थाना सब फैल गया जाता है। हाँ यार 20,000 गया सारे का लाइन लगी है, लेटरिंग में केहू को मौका ही नहीं मिला।